क्या मैं अकेली हूं जिसे सांस फूलने के ये कमाल के टिप्स नहीं पता थे? चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले प्राणायाम कीजिए। अनुलोम विलोम और कपालभाति जैसे एक्सरसाइजेस आपके फेफड़ों को मजबूत बनाते हैं। अगला, अदरक और शहद, ये फेफड़ों की सूजन और बलगम को कम करते हैं। गर्म हल्दी वाला पानी पिएं, ये आपके सांस के रास्ते साफ करता है। भाप लीजिए, दिन में 1 या 2 बार सांस लेने में आसानी के लिए। हल्का व्यायाम, रोजाना चलना और गहरी सांस लेने वाले एक्सरसाइजेज मदद करते हैं। धूम्रपान और प्रदूषण से बचें, ये फेफड़ों के काम को कमजोर करते हैं। अपने खाने में आयरन और विटामिन सी शामिल करें, ये एनीमिया की वजह से होने वाली सांस फूलने की समस्या से लड़ता है। मसालेदार और तले हुए खाने को कम करें, ये बलगम बढ़ाते हैं। करेले और तुलसी का जूस पिएं, ये आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को डिटॉक्स करता है और मजबूत बनाता है। पूरी नींद लें, ये रिकवरी में मदद करता है और सांस की तकलीफ को कम करता है। खुली, हवादार जगहों पर समय बिताएं, ताजी हवा आपके फेफड़ों को स्वस्थ रखती है। अगर आपको ये यूजफुल लगा तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना मत भूलना।